Question number 8. Can we do hot work in confined space? Yes, we can do hot work in confined space. But before start hot work in confined space, first we must take confined space permit. After then we can start hot work. And also we must check oxygen level before start any activity in the confined space. Confined space में जब भी hot work हम परफॉर्म करते हैं तो सबसे पहले ज़रूरी है कि हॉट वर्क के परमिट के साथ साथ हम कन्फाइंड स्पेस परमिट भी ले लें और ऑक्सीजन का चेकिंग बहुत ज़रूरी है। अगर ऑक्सीजन मोर देन 23% है तो हम हॉट वर्क एक्टिविटी परफॉर्म नहीं कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 9. कैन हॉट वर्क अलाउड इन नॉर्मल क्लोथ्स? नो, फॉर हॉट वर्क ए पर्सी must required. Everyone must wear a पर्सी in the hot work zone. जो भी हॉट वर्क जोन में काम करता है जहाँ पर हॉट वर्क हो रहा है, फॉर एग्जांपल वेल्डिंग, ग्राइंडिंग हो रहा है, तो वह सबको चाहिए कि एफआरसी पहने, फायर रेजिस्टेंस क्लोथ। अगर नॉर्मल क्लोथ हम पहनेंगे तो उसका चांसेस होता है कि मेल्ट हो जाए, जैसा कि पोलिस्टर क्लोथ होता है, तो उससे हमारा स्किन बर्न हो जाता है। तो लाजमी है हॉट वर्क के लिए एफआरसी ही पहनना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 10. Which type of hand glove should wear for the hot work? Leather gloves should be wear for the hot work. If cotton gloves wear someone, then it will be burn or melt. हॉट वर्क के लिए हम सिर्फ लेदर ग्लव्स ही यूज़ कर सकते हैं। अगर हम कॉटन ग्लव्स या नॉर्मल क्लोथ ग्लव्स पहनेंगे तो वो वेल्डिंग के टाइम पर आग लग जाएगा। अगर ग्राइंडिंग के लिए भी यूज़ करते हैं तो उसको आग वगैरह लग सकती है और हमारा स्किन डैमेज कर सकता है। इसलिए हॉट वर्क के लिए लेदर ग्लव्स ही यूज़ करना पड़ेगा।